पहाड़िया अंचल रोचे से गुड़ी असुरक्षित पहाड़िया अंचल भूस्खलन होबार संभावना खास करके तलुआ चाष जमी पानी जमी सेवार समस्या संभावना थिबारु चाषी भाई मानक जल निष्कासन आवश्यक पदक्षेप ग्रहण करने सूचना। केन्द्रीय बंगोपसागर गतकाल लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हो सारी लघुचाप प्रभाव में अनेक जिले में भूस्खलन होबार आशंका रही यह अधिक घनीभूत हो अवपात रूप नहीं सारा यार प्रभाव में 5 दिन जाए राज्य में प्रबल अति प्रबल वर्षा होबार संभावना रही केउं जिला को रेड अलर्ट और केउं जिला को येलो अलर्ट जानापी वीडियो को लाइक करूँ चैनल को सब्सक्राइब करने को भूलु ना। घनीभूत है लघुचाप 5 जिला को रेड अलर्ट जलबंदी और भूस्खलन आशंका रही एपरिक किसी स्थान में वज्रपात सह झड़ वर्षा हो पारे 12 जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा होबार संभावना रही आज दक्षिण ओडिशा उत्तरांध्र और छत्तीसगढ़ में प्रबल वर्षा हेबो बोली पाणीपाग विभाग केन्द्र सूचना देछि। कंधमाल कलाहांडी बौद्ध सोनपुर और बलांगीर जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबो एही सब जिला पई रेड अलर्ट जारी करा जायछि। सेहिपरि एही समय नवरंगपुर नुआपड़ा बरगढ़ संबलपुर नयागढ़ कटक अनुगुल गंजाम आदि जिले में प्रबल वर्षा होबार संभावना रही एही सब जिला पई ऑरेंज वार्निंग जारी कराଯାଇଛି। 17 तारिख जाए राज्य में विभिन्न भाग में वर्षा लगी रहिबो। आसंता 19 रे आउ एक लघुचाप सृष्टि होबार संभावना रही चलित मास शेष जाए राज्य में वर्षा लगी रहिबो बोली पाणीपाग विभाग केन्द्र पूर्वानुमान करिछि। जदि आपण माने हम वीडियो को शेष जाए देखछन्ती आ आपण मानकु हम वीडियोटी भल लागिछि तेबे गोटे छोटी अनुरोध रक्षा करी चैनल को सब्सक्राइब करी बेल आइकन को प्रेस कर दियंतु जहा फल हमको आहुरी मोटिवेट लागि थाए एही भली भल भल सटीक पाणीपाग संपर्कित खबर सर्वप्रथम नहीं आसिया पई आमको विदाय दिंतु रोजु नमस्कार पुण्य आसमु आगामी खबर नहीं जय जगन्नाथ। आ आपण केउं जिल्ला देखुछन्ती आ आपण जिल्ला रे केते मात्रा रे वर्षा होउची कमेंट माध्यम रे जणांतु।